दरदारी साहब तुहानू पता मेरे बेस्ट फ्रेंड है तुर्की खाने लगे ने कबाब सन जिवे लेंटर पाउण वाले कबाब यार यार आईडी आईडिया तो कबाब सन मैं कहना दुनिया की हर वो चीज जिहड़ी तुसी सोच सकते हो मौजूद उस बाद मैंने कहने यार एक गल तेरे को पूछनी है निर्गोली ये जेड़े फनकार है ने पाकिस्तान दे खास तौर ते लाहौर दे थिएटर दे जेड़े फनकार है ने ये वड़े मियां साहब नूं जाके लंडन मिलदे ने ते इत्थे मैं पाकिस्तान च हैगा मैनू क्यों नहीं मिलदे मैं क्या सर जी वो पाउंडां च मिलदे ने जी मैं क्या मियां साहब प्यार करते ने नाले मैं क्या इनाम के नाम बड़ा देंदे ने मुहब्बत करते ने खाने खवांदे ने फिर बड़े सारे इन्हां दे काम करते ने ते कहते तेरा की ख्याल है मेरे को पाउंड नहीं है मेरे को इनाम के नाम नहीं है मैं क्या सर तुहाडे नाल ते उन्हां नाल भी ज्यादा प्यार करते ने पूछा क्यों क्यों क्योंकि खुद भी फनकार ने ना जी आसिफ अली जरदारी साहब माशाल्लाह कैसे कैसे बचपन का जो रोल किया अज तक सालगिरह के लोग याद करते हैं मैं क्या सर तुहाडे नाल ज्यादा प्यार करते ने लेकिन मैं दो तीन बार उन्होंने पूछा मैं क्या भी तुसी मियां साहब नूं मिलदे हो ऐ फनकार हो ते आसिफ अली जरदारी साहब नूं क्यों नहीं जाके मिलदे उन्हां को पाउंड शाउंड है नहीं नाम इकराम है ने कहंदे नहीं असीं नहीं जाना मैं क्या क्यों कहंदे ने ओह साडे तो वड्डे फनकार ने ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬਈ ਸਖਾਵਤ ਨਾਜ਼ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਤਾਹਿਰ ਅੰਜਮ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਹਨੀ ਅਲਬੇਲਾ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਇਹ ਸਾਰੇ ਉੱਥੇ ਗਏ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਫੇਵਰਟ ਫਨਕਾਰ ਹੈਗਾ ਉਹ ਤੇ ਸਲੀਮ ਅਲਬੇਲਾ ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਇਹ ਕਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੀ ਸਰ ਸਰਦਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚ ਬੋਲ ਬੋਲ ਤੇਰਾ ਨਾ ਮੂੰਹ ਹੋਰ ਸੋਹਣਾ ਹੁੰਦਾ ਜਾ यार दुनिया ते इन्ने फनकार ने लेकिन जरदारी साहब सलीम अलबेला साहब दे फैन है क्या अच्छा ते उन्होंने कहा भी डिनर ते लेके आना है अच्छा सर जी मेरे नाल डिनर ते अच्छा। माशाल्लाह बस तुसी है हम ही भरनी है अच्छा जी ते नाल ही उतो डाला आ जाना सर जी नवा जीरो मीटर डाला जो हुण मैंने मिले है आहो नवा जीरो मीटर डाला 12 बोतलों वाला 24 वाला नहीं ਕਿੱਦਣ ਜਾਣਾ ਕਿੱਦਣ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਣਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮੂਡ ਬਣ ਜਾਵੇ ਬਸ ਡੇਟ ਤੁਸੀਂ ਦੇਣੀ ਹੈ ਡੇਟ ਔਰ ਟਾਈਮ ਦੇਣਾ ਤੁਸੀਂ ਬਾਕੀ ਪ੍ਰੋਟੋਕੋਲ ਪੂਰਾ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਡੇਟ ਤੈਨੂੰ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਵਾ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਘਰੋਂ ਪੁੱਛ ਲਵਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਘਰੋਂ ਕਾਹਦੇ ਨਾਲ ਪੁੱਛਣਾ ਬਈ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੈਗੇ ਹੋ ਇਹ ਸਰਦਾਰ ਆਲ ਇਨ ਆਲ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਆਪ ਨਹੀਂ ਨਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਘਰ ਵੀ ਤਾਂ ਦੱਸ ਕੇ ਜਾਣਾ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਤੇ ਹੋਵੇ ਕਿੱਧਰ ਗਿਆ ਸਰ ਆ ਟੀਵੀ ਦੇ ਚੈਨਲਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰਦਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਛੋਟੀ ਛੋਟੀਆਂ ਬੁਰਕੀਆਂ ਬਾਜਰਾ ਖਾ ਰਹੇ ਹੋਗੇ ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਵੇਖ ਹੀ ਲੈਣਾ ਸਰ ਵੇਖ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਖਬਰਾਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਜੀ ਜੀ ਕੋਈ ਆਸਾਨ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਬਹਰਹਾਲ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਉਹ ਮੇਰੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਕਿੱਥੇ ਨੇ ਲੱਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸਰ ਲੱਤਾਂ ਨਹੀਂ ਮੋਬਾਈਲ ਪਰ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਤਸਵੀਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭੇਜ ਦੀ ਵੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋ ਗਈ ਜੀ ਜੀ ਦੇਖੋ ਨਾ ਕਨਫਰਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਇੱਕ ਤਸਵੀਰ ਦੇ ਦਿਓ ਅਤੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਡੇਟ ਕਦੋਂ ਤੱਕ ਡੇਟ ਦੇ ਦਿਓਗੇ ਦੇਖ ਲਵਾਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਿੱਧਰੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿੱਧਰੇ ਬਾਹਰ ਜਾ ਰਹੇ ਯੂਰਪ ਜਾ ਰਹੇ ਯੂਰਪ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਜਾ ਰਹੇ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ ਤਾਂ ਖਾਣਾ ਹੈਗਾ ਤੁਹਾਡਾ ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਖਾਣਾ ਅਤੇ ਇਹ ਖਾਣਾ ਮਾਂ ਚਾਲ ਕਿੱਥੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਹੋ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਹੀ ਹੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਸੀਂ ਪਿਆਰੇ ਹੈਗੇ ਹੋ ਬਹਰਹਾਲ ਜੀ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਫੈਨ ਹੈਗੀ ਸਰ ਬੜਾ ਜ਼ਹੀਨ ਅਫਸਰ ਹੈਗਾ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਸੱਪ ਆਇਆ ਨਰਗੋਲੀ ਦੇ ਸੱਪ ਮਾਰ ਕੇ ਸਿਰ ਤੇ ਬੰਨ ਕੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਰੈਂਬੋ ਰੈਂਬੋ ਜਾਨ ਰੈਂਬੋ ਤੇ ਅਗਰ ਹੋ ਸਕੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਡੇਟ ਔਰ ਟਾਈਮ ਲੈ ਲੈਣਾ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸਰ ਤੇ ਵਾਪਸੀ ਦੀ ਡੇਟ ਔਰ ਟਾਈਮ ਨਾ ਲੈਣਾ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਮੈਂ ਪੂਰੇ ਪ੍ਰੋਟੋਕੋਲ ਨਾਲ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਜੀ ਮੈਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਹਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਰਾਤ ਨੂੰ ਲੇਟ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਨਾ ਡਰਾਮੇ ਡਰੂਮੇ ਕਰਕੇ ਜੀ ਜੀ ਤੇ ਅੰਦਰੋਂ ਲਾਕ ਲੱਗੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਬੈਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸੜੀ ਹੋਈ ਹੈ ਤੇ ਪਰਨਾਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਸਰ ਨਰਗੋਲੀ ਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦੇਣੀ ਸੀ ਜੀ ਸਰ ਪਰਸੋਂ ਕੁੱਕੜ ਨਾਲ ਲੜਾਈ ਸੀ ਤੇ ਜਿੱਤ ਗਿਆ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹਾਰ ਵਾਰੀ ਜਿੱਤੇ ਆ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੁੱਕੜ ਤਕੜੇ ਹੋ ਗਏ ਯਾਰ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਕੁੱਕੜ ਤੇ ਤੇਰੇ ਪੈਰਾਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ ਜਾਂਦੇ
आई एम वेटिंग सर। सर मैं थोड़े नाल कांटेक्ट कर लेंगे टाइम एंड डेट ले लेंगे। ओके सर थैंक यू एंड लव यू सर। लव यू क्या सर? आई लव यू सर। तेरे नाल मैं गल नहीं की थी। मैं फजूल मेरे गुस्सा ना चढ़ाया कर। गुस्सा मैं चढ़ जावे ना फिर पौने दो घंटे में बेहोश रही। वेलकम बैक जी। प्लीज वसीम चौधरी मेरा नाम जी। उकाड़ा से मेरा तल्लक है जी। जी सर। सलीम लबिल्ला साहब आप भी उकाड़ा से हैं जी। जी मैं अपने जज्बात की अक्कासी एक शेर में करना चाहता हूँ जी। जी मैं क्यों कहूँ उससे कि मुझसे बात कर ले। वाह। मैं क्यों कहूँ उससे कि मुझसे बात कर ले, उसे नहीं पता कि उसके बगैर मेरा दिल नहीं लगता। मेरा नाम महनूर, मैं उकाड़ा से हूँ और मेरा सर आपसे क्वेश्चन है। सर आपका पाकिस्तान में फेवरेट कॉमेडियन कौन है? हमारे जो सभी लोग अच्छा काम सभी नहीं उन्होंने लेकिन बेस्ट कॉमेडियन जो इंस्पिरेशन है हमारी भी जो आज हम यहाँ पे बैठे हैं वो है अमानुल्लाह सर। मानला साहब हो गए। और अब आपको आजकल में जो आप देखते हैं उसमें कौन पसंद है आपको? आज जो आज के दौर में थिएटर पे तो कोई नजर नहीं आ रहा अच्छा काम। ठीक है मैं आपको सही बता रहा हूँ। ठीक है तो टीवी पे जो लोग काम कर रहे हैं माशाल्लाह ठाकुर साहब बेस्ट काम कर रहे हैं। ठाकुर साहब ठीक है। ओके जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। केड़ी कवाली सुना रहे जी? वाह बात तो करने दो उनको यार जी। प्लीज सर मैं उकाड़ा से डॉक्टर पत्र सासी। मेरा आपसे सवाल है कि आप लाहौर आए और लाहौर के ही रह गए, लाहौर में आपको क्या पसंद आया बताइए जी। लाहौर में आपको क्या पसंद? लाहौर लाहौर ही है जी। और मतलब बिग सिटी है, कोई भी कहीं का भी आर्टिस्ट है उसको लाहौर में आना ही पड़ता है। जैसे फैसलाबाद के हैं ये चौरी साहब भी किसी जगह के होंगे मेरा ख्याल है। नहीं लाहौर के ही। वैसे तो हम जिधर भी बैठते हैं किसी भी चैनल पे या दुनिया में कहीं भी हो हम फख्र से कहते हैं मैं उकाड़ा के हूँ। तो वहाँ के लोग भी मिलते हैं वहाँ पे बड़ा खुशी। मगर उसके बाद जो भी है कोई हब होता है जिस किसी काम का भी लोग वहाँ पे वो एक बाकी पाकिस्तान के सारे ही खूबसूरत शहर है लेकिन हम सब पाकिस्तानी। जी बोले। अस्सलाम वालेकुम सर, मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ और माशाल्लाह आप बहुत प्यारे लग रहे हैं। मेरा आपसे सवाल ये है कि आपका नाम मोहम्मद सलीम है और सलीम अलबेला नाम रखने की वजह क्या है? मेरे उस्ताद थे अलबेला साहब, उनकी वजह से मैंने नाम रखा। तो वैसे जो मेरे डॉक्यूमेंट सारे हैं ना वो सलीम अलबेला के नाम से ही हैं। डॉक्यूमेंट्स भी सलीम अलबेला के, आईडी कार्ड भी यानी कि पासपोर्ट सब पे सलीम अलबेला हो गया। आपके उस्ताद थे अलबेला साहब मरहूम, आपने उनके नाम पर अपना नाम रख लिया सलीम अलबेला, तो ये आपके शागिर्द थे तो इन्होंने अपना नाम क्यों नहीं रखा कैसर सलीम? अच्छा मजे की बात यह है इन्होंने अपना नाम अपने अबू के नाम पर भी नहीं रखा कैसर पिया, आपके अबू का नाम पिया नहीं था कैसर सलीम ना एक मतलब बैंकरां दे नाम होंदे ने या मतलब गैमी कैसर सलीम जी किथे हैगा? सर ये मेरा नाम जो ना तारिक टैडी साहब ने रखा था पिया। मैं स्वाजी से मिलने से पहले ना जो मैं आउटडोर थोड़ा थोड़ा करता था तब टैडी साहब हमारे साथ काम करते थे, फिर तारिक टैडी साहब ने अल्लाह उनको जन्नत वाला मुकाम दे उन्होंने नाम रखा था। अच्छा तो मैं पिया हो चुके हैं जो साजी ने मिले। ओ अच्छा पिया एस्टैब्लिश हो चुका है फिर साजी ने पूरा। अच्छा हां जैसे इफ्तिखार ठाकर साहब हैं दूर दूर तक है हो जा ठाकर देखिया कभी? नहीं सर शोले फिल्म चाहिए ठाकर नहीं आते पहले सड़क पे। हां मगर ये भी एक है कि नाम जो आपका था वही हिट होना था। बिल्कुल तो आपको अलबेला सूट कर गया, इनको पिया सूट कर गया और इनको ठाकुर सूट कर गया। तानू चौधरी ने किया नहीं आपका नाम भी शुरू से वासे चौधरी जी सर। कॉलेज दौर में भी यही कहते थे जी सर। जी क्वेश्चन किन का है? जी मैडम अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज किंसम जफर एंड आई एम फ्रॉम उकाड़ा। सर मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि जितनी पॉइंट्स इंडिया में कॉमेडियंस को मिलती है उतनी पॉइंट्स पाकिस्तान में कॉमेडियंस को क्यों नहीं मिलती है? नहीं ऐसी बात नहीं है, इंसान के अपने इख्तियार में होते ना मैंने इज्जत करवानी है या नहीं करवानी। अगर हम आर्टिस्ट होके कोई ऐसी हरकतें करेंगे तो फिर तो कोई भी इज्जत नहीं करेगा। जी अस्सलाम वालेकुम सर। इसलिए मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि आप घर में भी ऐसे फनी और जोली हैं या फिर घर में आपका मिजाज बहुत सीरियस रहता है? नहीं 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 घर में भी ऐसा ही है सख्त, किसी वक्त बच्चों के साथ करना भी पड़ता है क्योंकि गुस्से वाले ज्यादा। अब ये सोच रहे आप आपसे फैसला कर ले, आप कुछ और कह रहे हैं वो बिल्कुल और कह रहे हैं। जो तो मेरे गुस्सा चढ़ता ना फिर मैं 6-6 दिन घर नहीं बढ़ता। अच्छा मैं पता है मार पाएगी। नहीं मैं बच्चों के साथ दोस्तों जैसा ही हूँ, बड़े अच्छे बच्चे मेरे पढ़ रहे हैं, वाइफ भी अल्लाह का शुक्र है बड़ी अच्छी है। हम तो वैसे ही हमारी तो
सारा टाइम ही लोगों के लिए। अगर आपको गुस्सा आता है तो आप क्या करते हैं ऐसे घर पे ना जाने वाली बात के अलावा? जब गुस्सा आता है तो मैं मंजी तले बैठ जाता हूं। असल में नहीं, गुस्सा आ ही जाता है इंसान को। नहीं, वो तो आता ही होगा नेचुरली, फिर क्या होता है? ये सब्र,